कैसे आप लोग। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि हमारी गाड़ियों से जो जैसे हम स्टार्ट करते हैं गाड़ी को, तो जो आगे बेल्ट लगी होती है, तो वो स्टार्टिंग बेल्ट जो है या फिर एसी ऑन हो, तो जो एसी कंप्रेसर के पास से जो हमारा एडजस्टर पुली होती है उसमें भी बेरिंग होता है। तो आज उन सब के बारे में बात करेंगे कि वो आवाज़ क्यों आती है, और अगर आपके भी लगातार मतलब उसमें आवाज़ आती है तो उसके लिए आप क्या क्या सॉल्यूशन करवा सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों एक बार हम गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये दोस्तों हमने गाड़ी को स्टार्ट कर लिया है और अभी आप सुन पाएंगे कि कोई भी आवाज़ नहीं आई है। एक बार मैं आपको फिर बंद करके दिखा देता हूँ। अब एक बार हम दोबारा स्टार्ट करेंगे, शीशे मैंने खोले हुए हैं, ठीक है। कोई अगर बेल्ट की आवाज़ आएगी तो हमें सुनेगी। तो एक बार हम फिर स्टार्ट कर लेते हैं। मैं फ़ोन को भारी कर रहा हूँ। तो आपने देखा कोई एक्स्ट्रा बेल्ट की आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो मतलब इसका सॉल्यूशन क्या है, क्यों हमारी जो ये बेल्ट है ये लगातार आवाज़ करने लग रही थी। और इसके दो रीज़न होते हैं। एक तो नॉर्मल स्टार्टिंग पे आवाज़ होनी शुरू हो जाती है, और एक होता है दोस्तों जब हम एसी को ऑन करते हैं तो जैसे ही कंप्रेसर वर्किंग करता है तो कंप्रेसर के साथ में आवाज़ आती है। तो आज हम उसके बारे में बात करेंगे। तो एक बार हम बोनेट खोल लेते हैं। तो दोस्तों हमने ये बोनेट खोल लिया है और गाड़ी स्टार्ट अभी ज़्यादा बेल्ट के पास में हम हाथ नहीं ले जाएंगे क्योंकि बेल्ट घूम रही है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये मेरी उंगली के उधर में ये दोस्तों स्टार्टिंग मोटर है और यहाँ पे कंप्रेसर है, ठीक है। तो बीच में ही एडजस्टर पुली लगी होती है। ये अपना वाटर पंप है। ये वाटर पंप ही दोस्तों कूलेंट को पूरे गाड़ी में घुमाता है। तो ये वाटर पंप है और यहाँ पे हमारी एडजस्टर पुली लगी होती है। तो फैन बोल्ट की दो तीन चीज़ें हैं। सबसे पहले तो दोस्तों फैन बेल्ट को हमें 4-5 साल में चेंज करवा लेना चाहिए अगर हमारी रनिंग कम है, ठीक है। रनिंग ज़्यादा है तो 1 लाख तो लास्ट स्टेज होती है, नहीं तो 70-80 हज़ार के ऊपर में फैन बेल्ट को हमें चेंज करवा लेना चाहिए, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जो आवाज़ है उसको रोकने के लिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको एक बेल्ट दिखा देता हूँ जो कि हमने ये नई बेल्ट डलवा दी थी कुछ टाइम पहले। गाड़ी उसके बाद में लगभग 17-18 हज़ार किलोमीटर चल चुकी है। तो एक ये बेल्ट है, आप देख पा रहे होंगे कुछ इस हिसाब की इनमें बेल्ट आती है, ठीक है। और इसकी कंडीशन भी आप देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों ये धीरे धीरे लूज़ तो होती है लेकिन ये कटने लग जाती है, ठीक है। इसके अंदर में जो सिलिकॉन की मात्रा होती है वो कम हो जाती है। तो इसके लिए आप सिलिकॉन स्प्रे ले सकते हैं। जैसे जो अपने डोर वगैरह में रबड़ के पार्ट होते हैं जो चिक चिक की आवाज़ करने लग जाएं, ठीक है। जैसे ये पार्ट है, ये पार्ट है, ये पार्ट हो गए, ठीक है। ये जो रबड़ है ये शीशे के जो हैं, शीशे आवाज़ करे तो सिलिकॉन स्प्रे हम मार सकते हैं। बाकी एक बेस्ट सॉल्यूशन होता है, मैं किसी की कोई मार्केटिंग वगैरह नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, बाकी सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है WD-40। आराम से मार्केट में अवेलेबल हो सकता है, ठीक है। छोटी बड़ी बोतल हम जो भी खरीद सकते हैं। तो WD-40 है, इसको हम लगातार यूज़ करते हैं, ठीक है। और थ्रॉटल बॉडी का हम काम करवाते हैं, उसके लिए थ्रॉटल बॉडी स्प्रे ही लेते हैं। तो थ्रॉटल बॉडी की तो अभी इसमें बात नहीं है। तो सबसे पहले तो आप ऐसे कुछ सिलिकॉन स्प्रे या जैसे कोई भी मतलब कि जैसे ये है अपनी WD-40,
अभी जैसे इसके ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है, चरमराना रोकें, नमी को बाहर करें, सब सुरक्षित रखें, जंग के अटके पुर्जों को खोल लें, ठीक है। तो ये इस हिसाब से काम करती हैं। तो मेन चीज़ होती है कार्बन को लेके। तो क्या होता है दोस्तों, जैसे अभी कंप्रेसर है, आप इसके पास देख रहे होंगे कितना कार्बन धीरे धीरे धूल मिट्टी ऑयल की मात्रा के साथ में धूल मिट्टी हो गई, कार्बन हो गया, तो वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो हमें इनको चेंज करवा लेना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों, अभी बेल्ट मान के चलो लूज़ है, ठीक है, तो अगर आप खुद करें या किसी मिस्त्री से करवाएं, तो ये जो मोटर है, इस मोटर का यहाँ पे ये कि आप ये नट देख पा रहे होंगे, हर एक गाड़ी में मिलेगा इसको टाइट करने के लिए। तो जो ये नट है इधर में 14 नंबर की गोटी से ये खुलेगा। ये खुलने के बाद में बेल्ट बिल्कुल लूज़ हो जाएगी। तो ये जो खड़ा नट है, इसको हम जब अंदर से 12 नंबर की गोटी के साथ में इसको टाइट करेंगे तो ये खिंचता हुआ चला जाएगा, ठीक है, गाड़ी के अंदर की साइड, मतलब आगे की साइड में उधर। तो जितना फुल बेल्ट हो जाए टाइट, वहाँ पे हम रोक के करीब 14 नंबर की गोटी को जो हमने खोला था, ये जो नट है, ये जो दो नट है, एक ऐसे है और एक ये साइड में लगा है, इसको हम टाइट कर देंगे। यहाँ पे एडजस्ट फिक्स हो जाता है और ये एडजस्ट है, ठीक है। तो एक तो ये ऑप्शन होता है। दूसरा ऑप्शन होता है कि अगर नॉर्मल आवाज़ें हैं तो हम, मैंने जैसे आपको बताया, WD-40 वगैरह यूज़ करें। तीसरी चीज़ होती है दोस्तों, जैसे कंप्रेसर है, आवाज़ करने लग रहा है, ठीक है, उसके बाद में एडजस्ट पुली है यहाँ ऊपर की साइड में लगी है, तो इनके बैरिंग होते हैं, तो इनके बैरिंग अंदर से ख़राब हो जाते हैं। तो एडजस्ट पुली जो होती है, ये आप जेन्युइन पार्ट का ही यूज़ करें। और हम कंप्रेसर की बात करें, इसमें इसके बैरिंग में भी आवाज़ हो सकती है, तो उसको भी आप नया चेंज करवा सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा खर्चे की भी नहीं है। अगर आपके साथ में कंटिन्यू प्रॉब्लम है तो आप ऐसे इनको चेक भी कर सकते हैं, चेंज करवा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो कैसी लगी आप लोगों को वीडियो, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।